दोस्तों, क्या आपको पता है कि विश्व का सबसे बड़ा क्रूज जहाज अमेरिका के मियामी में तैयार किया गया रॉयल कैरेबियन यात्री जहाज सिम्फनी ऑफ द सीज है, जिसको बनाने में लगभग 10,000 करोड़ रुपए लगा है। इस जहाज में 18 डेक, 22 रेस्तराएं और 6,680 मेहमानों के ठहरने के लिए कमरे भी मौजूद हैं। और आपको जानकर हैरानी होगी कि क्रूज शिप में एक मुर्दा घर भी होता है, जिसमें 10 शवों को रखा जा सकता है। वैसे हर साल क्रूज जहाज पर एवरेज 200 लोग मरते हैं।